अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। राजस्थान और मध्य प्रदेश में कफ सिरप के इस्तेमाल के बाद में बहुत से बच्चों की डेथ हो चुकी है। कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्रिकॉशंस बताने जा रहा हूं जिसको फॉलो करके आप अपने बच्चों को होने वाले नुकसान से बचा सकते हैं। सबसे पहले 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल न दें। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को मेडिसिन अपने डॉक्टर के मशवरे से दें। कफ सिरप की एक्सपायरी चेक कर ले। कफ सिरप लाइसेंस्ड फार्मासिस्ट से ही परचेस करें। कफ सिरप पीने के बाद में अगर बच्चे को नाउशिया, वोमिटिंग, ड्राउजीनेस होता है या बच्चे का पेशाब रुकता है तो अपने नजदीकी डॉक्टर से राब्ता करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।